Hello and welcome to another episode of the Fat Flashers Real Talk. The news that has made the headline today is that the central government of India has got no data of the migrant deaths that have happened during the lockdown episode. Now, well, like I said, this is the news that has made the headline today. What to do when the government of India says that they've got no actual or real data of how many deaths have occurred, particularly of the migrants, during the entire process where all of these migrants from big cities moved back to their villages. Now, as all of us know, that there were more than 4,800 trains that were run by the government to make sure that these migrants reached their villages. There were, apart from that, there were buses that were run, there were flights that were run as well. But now, to all of those migrants that either chose means of cycle or chose to walk back to their hometowns, all of us know the kind of situation that all of these migrants faced. Now, when the government was asked in the parliament, a session that has just begun by the opposition, on whether all of these migrants who have died during this entire process, if their families have been compensated, if compensation has given to their families or no. To which the central government replied that we do not have a data, we do not know how many people have died and therefore do not expect us to give any sort of compensation. The opposition is very disappointed and so is the country on how the central government has responded to this question. Now, I have been joined today in the studio by Mr. Arvind Sinha, who is the Gujarat president of National Association of Street Vendors. I also have Mr. Munaf with me. And he is also from the National Association of Street Vendors. Now, over the next few minutes, we'll be discussing with them on how do they see this particular reply that has come from the government. Sir, sabse pehle, thank you so much for being here with us. Thanks. मैंने जैसे कहा कि सरकार ने आज ऐसा कह दिया है कि हम कंपेंसेशन नहीं देंगे क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि कितने लोगों की डेथ्स हुई है, पर हम सब जानते हैं कि किस तरह से मोर देन 14 पीपल डाइड ऑन द रेलवे ट्रैक्स, अपार्ट फ्रॉम इट 24 लोगों से भी ज्यादा लोग मर गए थे ट्रक एक्सीडेंट में. तो क्या सरकार ये सब आंकड़े भी भूल गई है? यही एक बड़ा क्वेश्चन है कि सरकार के पास डेटा नहीं है. ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है क्योंकि सरकार ने जब माइग्रेंट्स यानी श्रमिक थे उनको गांव भेजा था तो फॉर्म फिलअप करके भेजा था, और जो भी डेथ हुई थी वो रेलवे स्टेशन पे हुई या पटरी पे हुई है. सो रेलवे के पास तो रिकॉर्ड रहता ही रहता है, या तो FIR लॉन्च की होती है इन लोगों ने. तो ये जो बहाना है वो सहाय नहीं देने का, या तो इनके जो फैमिली है फैमिली मेम्बर्स को सहाय नहीं देने के लिए ये जो बता रहे वो एक बहुत बड़ा ये क्वेश्चन है और बहुत बड़ा ये इन लोगों का मिसमैनेजमेंट है. सरकार कंपेंसेशन देना ही नहीं चाहती. ये सरकार को कंपेंसेशन नहीं देने का एक बहाना है कि हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है. ये तो इतने सब लोगों को इन्होंने बाय ट्रेन भेजा, बाय बस भेजा, कुछ लोग अपने हिसाब से भी गए हैं, कुछ लोग पैदल निकले हैं, बस में गए हैं, तो उनके हिसाब से गवर्नमेंट का रिकॉर्ड तो होना ही चाहिए. ये फैमिली को पैकेज नहीं देने का एक बहाना है. सर, आप क्योंकि गुजरात के प्रेसिडेंट हैं स्ट्रीट वेंडर्स के, आपने काफ़ी करीब से क्लोजली इन सभी परिवारों को भी देखा होगा, क्या क्या मुश्किलियाँ इन लोगों ने इस समय में एक्सपीरियंस की, क्या कहेंगे आप? या एग्जैक्टली ये बड़ौदा के पास गोल्डन चौकड़ी है, वहाँ हमने खुद जाकर फूड पैकेट्स बांटे हैं विथ पुलिस मैन, यानी पुलिस स्टाफ के साथ खड़े रह के. लोग सूरत से बॉम्बे से चलते चलते आ रहे थे बच्चों के साथ लेके, कई लोग भूखे पेट में मर गए हैं, और कई लोग तो ऐसा है कि 15 दिन से, वो आपने वीडियो भी देखा था, 15 बाप को साइकिल पे बिठा के एक लेडी आई थी. और आजकल कोई भी डेथ होता है तो उसका PM पोस्टमार्टम करते हैं तो वहाँ रिकॉर्ड होता है. ऐसा नहीं है रिकॉर्ड नहीं होता है, पूरे गुजरात नहीं पूरे इंडिया में ऐसा है. कोई भी डेथ होता है, एक्सीडेंटल डेथ होता है, रेलवे में होता है या बाई रोड होता है, तो उसका नियरेस्ट अर्बन यानी हेल्थ सेंटर है वहाँ पे भी रिकॉर्ड होता है. सो सरकार को ये बताना गलत है और प्रजा को गुमराह करना, ये एक बहुत बड़ा निवेदन है सरकार का.
सर, यूनियन लेबर मिनिस्ट्री ने भी आज सुबह, मतलब यूनियन लेबर मिनिस्ट्री ने ही ये कहा है, तो अब जो है आपके जैसे जितने भी और एसोसिएशंस होंगे या फिर आपका एसोसिएशन है, क्या आप इसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे? हाँ, वो हमारे एसोसिएशन में आज ग्रुप में मीटिंग हुई है, और अगर दूसरे एसोसिएशन में बातचीत चालू है कि इसमें मीटिंग करके हमको आगे क्या एक्शन लेना, क्योंकि मिनिस्ट्री ने इतना बड़ा कदम उठा लिया कि उन्होंने फ्लैट बोल दिया कि हमारे पास कोई रिकॉर्ड ही नहीं है कितने लोग मरे हैं, तो ये बहुत गलत बात है। तो इसलिए हम भी सब बातचीत करके ना आगे क्या स्टेप लेना वो हम आगे बताएंगे कि हमको क्या करना। एक्चुअली ये जो कल संसद में जो हंगामा हुआ और ये क्वेश्चन पे जो हुआ, कोई दिक्कत नहीं हमें, हम विद इन अ मंथ RTI के जरिए ये डेटा हर एक जहाँ पे डेथ हुई है वो रेलवे स्टेशन से या वो वहाँ के DM से, कलेक्टर से RTI करके उसका डेटा यानी आएगा, और बाद में वो हम संसद में भेजेंगे, और बाद में उनके परिवार को भी इसका यानी जो भी कॉम्पनसेशन है वो दिलाएंगे, एक ये श्योर है हमारे एसोसिएशन की ओर से। राइट सर, आपको क्या लगता है व्हाट कैन बी द मेन रीज़न व्हाई सरकार ये चीज़ नहीं करना चाहती, या फिर आप क्या सही में सरकार के पास आंकड़े नहीं है, और अगर है तो फिर आपको क्या लगता है व्हाट कैन बी द मेन रीज़न कि सरकार कंपेंसेशन नहीं देना चाहती? खास मुझे तो ये लगता है कि सरकार के पास या तो फिर पैसा नहीं है, या तो फिर मिसमैनेजमेंट है, या फिर सरकार जानबूझकर ये आंकड़े इसलिए छुपा रही है कि वो ऐसा भी हो सकता है कि भाई टैक्स कलेक्शन नहीं हुआ कि जो भी है, 24 लाख करोड़ लोन्स दे दिए तो उसमें हमारा पैसा सारा चला गया है, ऐसा भी रीज़न आएंगे इन फ्यूचर। बट इतनी सारी इंश्योरेंस कंपनीज है, सो इंश्योरेंस कंपनी में भी ये प्रधानमंत्री सुरक्षा योजना के तहत इन लोगों ने इंश्योरेंस दिए गए थे, तो वो श्रमिकों के इंश्योरेंस में क्लेम होना चाहिए और गवर्नमेंट को ये देना चाहिए उनके फैमिली को। सर 20 लाख करोड़ का पैकेज जारी किया था सरकार ने। यस एग्जैक्टली राइट, बट उनमें से अभी यानी 20% भी यूज नहीं हुआ है, या तो फिर वो गलत आंकड़े दे रहे थे कि 20 लाख करोड़ इतने देंगे, क्योंकि ये लोग इसमें सिक्योरिटी यानी प्रॉपर्टी सिक्योरिटी डिमांड करते हैं हर एक बैंक, तो वो भी श्रमिकों को कोई मिला नहीं है, और क्योंकि श्रमिक के पास कोई प्रॉपर्टी नहीं फिर कहाँ से ये लोन मिलेगी। राइट सो सरकार कहीं ना कहीं से ये थोड़ा उनके पैसे बचा रही है। ऐसी भी चर्चा शुरू हो गई थी हाल ही में कि जो सरकार है वो अमीर को अमीर बनाने में लगी हुई है और गरीब को गरीब। आप काफी क्लोज हो जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनसे, क्या कहेंगे? या एक सरकार का फंडा वही दिख रहा है कि गरीब गरीब भी मत हटाओ, गरीब को ही हटा दो, यही अभी दिख रहा है। राइट मेन, और दूसरा अमीर तो अमीर ही हो रहा है, आप ही जानते हो कि नरेंद्र भाई का मैनेजमेंट हो या उनकी सरकार के कोई भी, आज आप मंत्री देखो वो करोड़ों अबजों की प्रॉपर्टी है इन लोगों के पास। आज जो कांग्रेस ने 60 इयर्स में नहीं जो प्रॉपर्टी है वो इन लोगों ने अभी विद इन 10 इयर्स इतनी सारी प्रॉपर्टी खड़ी कर दी। आखिर में सरकार को क्या संदेश मैसेज देना चाहूँ? हाँ, सरकार को हम एक मैसेज एसोसिएशन की ओर से देंगे कि भले ही आप अमीर को सपोर्ट दो बट गरीब को मत भूलो, गरीबों को मत हटाओ। गरीबों आज कोई भी इंडस्ट्री चलानी है तो ये श्रमिक आपके काम आएंगे, इंडस्ट्री नहीं चलेगी तो GST और टैक्सेस कहाँ से आएंगे। सो एक लेबर्स को भी सपोर्ट देना चाहिए। राइट, थैंक यू सो मच सर फॉर बीइंग हियर विद अस। सो दिस वाज मिस्टर सिंधा, एंड लाइक आई सेड, He believes that the government currently is trying not to kill poverty but to kill the poor. Garibi ko nahi, garibo ko hataya ja raha hai is what their association and he believes. Now, you know, somewhere or the other, that is the picture that is coming in front of us, because for a body like the central government or for the body like the Union Labour Ministry, for not having the data of the migrant deaths is something that you and me as citizens should question. Because as all of us know, without these migrants, none of the industries, be it the MSMEs, be it the big industries, or even the, you know, the labor work that happens at the grassroots level would not be possible. Now, with this and a lot more that you need to know, make sure that you stay tuned to TFF. Thank you.